भाई प्लीज मेरे स्नैपचैट का वॉइस नहीं आ रहा है, प्लीज बताओ ना प्लीज। दोस्तों क्या आपके भी साथ में यही वाला प्रॉब्लम हो रहा है? आप स्नैपचैट में जैसे वीडियो बनाने जाते हो तो आपकी आवाज रिकॉर्ड नहीं होती है, तो आपको इस वाली वीडियो को पूरा जरूर से देखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो पे मैं उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आ चुका हूँ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वो प्रॉब्लम कैसे होता है या फिर आप कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों स्नैपचैट में आवाज रिकॉर्ड इसलिए नहीं होता है, हो सकता है दोस्तों आपके स्नैपचैट में परमिशन अलाउ नहीं हो। जी हाँ दोस्तों, हो सकता है आपके स्नैपचैट में वॉइस रिकॉर्डिंग का परमिशन अलाउ नहीं हो, यानी कि आपने अभी तक स्नैपचैट को वॉइस रिकॉर्ड करने का परमिशन दिया ही नहीं हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आपको ठीक कैसे करना है। दोस्तों आपको सिंपली अपने स्नैपचैट ऐप के ऊपर 2 से 3 सेकंड के लिए प्रेस करके रखना है। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपको ये वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पे क्लिक करने के बाद आप स्नैपचैट के सेटिंग पे आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं स्नैपचैट ऐप की पूरी सेटिंग यहाँ पे खुल के आ चुकी है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऐप परमिशन, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ऐप परमिशन। आपको दोस्तों यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करते दोस्तों यहाँ पे स्नैपचैट ऐप की सारी परमिशंस आ जाएंगी। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आपको सिंपली माइक्रोफोन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको 3 ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सबसे ऊपर वाले पे क्लिक कर देना है दोस्तों, अलाउ ओनली व्हाइल यूजिंग द ऐप। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप जाएंगे आप बैक जाने के बाद दोस्तों आपको सिंपली अपने स्नैपचैट में वीडियो बना के देख लेना है दोस्तों, आपकी आवाज रिकॉर्ड हो रही है या फिर नहीं। दोस्तों परमिशन अलाउ करने के बाद आपके स्नैपचैट में आवाज रिकॉर्ड होने लग जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।